हेलो दोस्तों, आज हम स्पॉट वेल्डिंग बनाने वाले हैं। उसमें एक 12 वोल्ट की बैटरी चाहिए और 12 वोल्ट 80 एम्पियर का रिले है मेरे पास। उसके बाद एक पुश बटन है जो इलेक्ट्रिक शॉप पे कहीं पे भी मिल जाएगा। 2 कॉपर के वायर है। उसके बाद ये प्लास्टिक का कटा हुआ प्लेट है मेरे पास और एक ऐसा फर्मो बना लेना है आपको। चलो तो हम ये स्पॉट वेल्डिंग बनाने का शुरू करते हैं। उसके बाद मैं आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।